الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں خدا وحدہ لا شریک کے لیے، اور درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے آل پاک پر۔ ناظرین اکرام، ہدایت ٹی وی کی جانب سے نشر ہونے والے ماہ مبارک رمضان کے مخصوص پروگرام کے ہمراہ آپ کا میزبان کفایت حسین حاضر خدمت ہے۔ اس پروگرام میں میں آپ کی خدمت میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں، اور آپ تمام ناظرین جہاں کہیں بھی ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ تمام ناظرین کی خدمت میں دل کی گہرائیوں سے ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں۔ ناظرین، ہماری گفتگو چل رہی ہے قرآن کریم کے حوالے سے۔ الحمدللہ، خداوند متعال کی بارگاہ میں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں توفیق دی کہ قرآن کریم کے حوالے سے ایک چھوٹی سی خدمت کی جا سکے، اور یہ پروگرام، یہ معارف در واقع ہمارے مہمان ہوتے ہیں جو زحمت کرتے ہیں اور معارف آپ تک پہنچاتے ہیں، لیکن ایک خادم کے طور پہ، ایک یعنی زمین ساز کے طور پہ ناچیز بھی جو ہے قبلہ کی مدد کرتا ہے یہاں پہ۔ تو امیدوار ہیں کہ خداوند متعال ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے۔ ناظرین، تلاوت کلام پاک ایک بہت اہم چیز ہے۔ اگر آپ تعلیمات آل محمد کا مطالعہ کریں، قرآن کریم سے مربوط جو کتابیں ہیں، تفاسیر کی کتاب کا آپ مطالعہ کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنی اہم چیز ہے۔ میں آپ کی خدمت میں ایک حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ علیک بقراءۃ القرآن، تمہارے اوپر قرآن کریم کی تلاوت کرنا اور اس کی قرأت کرنا واجب ہے، قرآن کریم کو پڑھنا۔ البتہ یہاں پہ چونکہ صرف تلاوت نہیں ہے، قرأت ہے، تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس سے مربوط جو دوسری چیزیں ہیں ان کا پڑھنا بھی شاید اس میں شامل ہو، لیکن پھر بھی جو قرآن کریم کی تلاوت ہے، جو قرآن کا پڑھنا ہے، اس کا مرتبہ کوئی چیز نہیں لے سکتی، چونکہ یہ کلام الہی ہے۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ قرآن کا پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا تمہارے اوپر واجب ہے۔ فَإِنَّ قِرَاءَتَهُ كَفَّارَةٌ لِلذُّنُوبِ، اور اس کا جو پڑھنا ہے، اس کی جو تلاوت ہے اور اس کی جو قرأت ہے، وہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ ہم میں کوئی معصوم نہیں ہے، ہم سب گناہ گار ہیں۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ اگر ہم خداوند متعال کی بارگاہ میں استغفار کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، تو اس سے بھی گناہ بخشے جاتے ہیں، لیکن اگر توبہ نہیں بھی کر پاتے ہیں، کتنے گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ انسان اس کے بعد توبہ نہیں کر پاتا، تو اگر انسان قرآن کی تلاوت کرتا ہے، تو یہ جو تلاوت قرآن ہے اور قرأت قرآن ہے، یہ کفارہ بنتا ہے ان گناہوں کا۔ وسطر من النار، اور یہ جو ہے انسان کو محفوظ کر دیتا ہے آتش جہنم سے۔ آتش جہنم اس انسان کو نہیں پہنچے گی، اس تک نہیں پہنچے گی، اور اس کو اذیت نہیں پہنچائے گی جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ وامان من العذاب، اور جو عذاب الہی ہے، اس سے یہ تلاوت قرآن جو ہے انسان کو محفوظ رکھتی ہے۔ تو دیکھیں کتنے فوائد ہیں انسان کے، اور یہ تو اخروی فوائد ہیں کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے ہیں، ورنہ خود دنیاوی جو اس کے فوائد ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیں۔ اور قرآن کے ساتھ ارتباط رکھنا، قرآن کے ساتھ یعنی اس کے ساتھ مانوس ہونا، اس سے محبت کرنا، اس کی تلاوت کرنا، غور و فکر کرنا، یہ ساری چیزیں اتنی زیادہ اہم ہیں کہ اس کے خود دنیا میں بھی بہت سے فوائد جو ہے وہ ظاہر ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، ہماری گفتگو پروگرام میں چل رہی تھی سنن الہی کے حوالے سے، اور کل کے پروگرام میں ایک بہت اہم سنت کی طرف اشارہ ہوا تھا، وہ تھی ہدایت الہی۔ خداوند متعال جو ہدایت کرتا ہے، تو یہ کیسی سنت ہے؟ آج اسی کا جو دوسرا حصہ ہے، جس کو ہم اضلال کہہ سکتے ہیں، تو آج انشاءاللہ اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے، اور خداوند متعال کی بارگاہ میں شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں توفیق دی کہ آج پھر ہمارے ساتھ ہیں، اور ہم انشاءاللہ، ہمیں میزبانی کا خداوند متعال نے شرف بخشا، وہ ہیں جناب مولانا سکندر کاظم تقوی صاحب قبلہ۔ تو ہمارے ساتھ رہیں، اپنے مہمان سے ملاقات کرتے ہیں، اور اس کے بعد باقاعدہ اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ قبلہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ قبلہ، بہت شکر گزار ہیں آپ کے، آپ تشریف لائے، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید عرض کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین، انہ خیر ناصر ومعین، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔ قبلہ، گفتگو ہماری جو چل رہی تھی وہ سنن الہی کے حوالے سے تھی،
हिदायत के हवाले से आपने गुफ्तगु फरमाई। आपसे आप चाहेंगे, चूँकि इतना वक्त नहीं था एक प्रोग्राम में कि दोनों मौजूदात पे गुफ्तगु हो सकती, इसलिए इजलाल के हवाले से एक मुस्तकिल प्रोग्राम है, पूरा प्रोग्राम है, तो इजलाल के हवाले से हम आपसे जानना चाहेंगे। तो इब्तदाई तौर पे इजलाल के जो माना है, और कल आपने थोड़े से बयान भी किए, लेकिन एक यानी खुदावंद मुताल के हवाले से हम किस माना में इसको ले सकते हैं, जब कहा जाता है इसकी नस्बत दी जाती है खुदा की तरफ, तो ये किस माना में इस्तेमाल होता है, ज़रा इस पर रोशन डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तमहीदन या इसका देना चाहता हूँ कि बहरहाल आपका हुजूर इस प्रोग्राम में बहुत ही बायस खैर है। यकीनन अगर नाज़रीन सिर्फ हकीर की गुफ्तगू को सुन रहे होते और मैं अकेला बैठ के यहाँ पे कोई बात बयान करता तो एक शायद एक दो मिनट तक के वो बर्दाश्त कर लेते, लेकिन उसके बाद उनके लिए शायद थकावट का सबब बन जाता। लेकिन जब आप गुफ्तगू को बयान फरमाते हैं और किसी भी गुफ्तगू को एक तरीके से आप कह सकते हैं कि उसकी ज़मीन साजी करते हैं, तो वाकई उसके अंदर जज्बाबियत आ जाती है, उसके अंदर एक अट्रैक्टिवनेस आ जाती है। इसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप बहरहाल अब हास को यहाँ पर यकीनन आप अगर बयान करना चाहें तो हमसे बेहतर बयान कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल एक जिम्मेदारी के तौर पर फ़िलहाल तो हम सब नाज़रीन के शुक्रगुजार हैं कि वो हमें बर्दाश्त कर रहे हैं और हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया। आपने जो सवाल पे मतरह किया है, बयान किया है, वो तकरीबन उसकी तरफ एक इशारा हुआ पिछले प्रोग्राम से, आपने इशारा किया कि इजलाल का मतलब क्या होता है। पहले मैं नाज़रीन की खिदमत में एक छोटे से पॉइंट की तरफ इशारा करूँ। देखिए, जलालत और इजलाल में फ़र्क है। जलालत यानी गुमराही, अलबत्त शायद ये लफ्ज़ जलालत कभी इस्तेमाल भी करते हैं हम लोग उर्दू में, इजलाल का लफ्ज़ जो है शायद इस्तेमाल नहीं करते हैं। गुमराही में यानी एक मरतबा मैं ख़ुद गुमराही में पड़ जाऊँ, ये एक तसव्वुर है, और एक मरतबा कोई ला कर मुझे गुमराह कर रहा है यानी कोई और शख्स है वो आकर मुझे गुमराह कर रहा है, इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। तो देखिए, जब गुमराही कहते हैं, जब जलालत का लफ्ज़ लेकर आते हैं सामने, तो जलालत का एक मतलब होता है वो क्या है, वो हिदायत के मद्दे मुकाबल, यानी अगर कोई इंसान अगर हिदायत पर है यानी सीधे रास्ते पर है, यानी उसको जो जिस रास्ते पर वो चल रहा है, जो काम वो कर रहा है वो सही काम कर रहा है, इसके मद्दे मुकाबल क्या आ जाएगा, जलालत आ जाएगी। कि अगर हम सीधे रास्ते पर ना हो बल्कि उससे मुनहरिफ हो जाए, खुद से इंसान जो है गलत रास्ते पर चला, गलत रास्ते पर चला जाए, सही। लेकिन एक तरफ क्या है, वो इहतदा है यानी हिदायत अंजाम देना, यानी अल्लाह ताला अगर किसी को गलत रास्ते से उठाकर सीधे रास्ते पर ले आए, अल्लाह ताला किसी को सीधे रास्ते के ऊपर बाकी रखे, ये क्या है, ये अमल हिदायत की, जिसके मुकाबले में इज़लाल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो ये इहतदा ही है जिसके हवाले से आपने फरमाया था कि उसके दो माना होते हैं, एक रास्ता दिखाना है, इहतदा का तो कहते हैं वो कबूल करना, हिदायत को कबूल करना, इहतदा है यानी उसको एक तो रास्ता दिखाना और एक उस मंजिल तक पहुंचा देना, ये दोनों इहतदा। हालांकि खुद इहतदा भी खुद हिदायत के लफ्ज़ भी बाज़ वक्त जो है दोनों साथ में इस्तेमाल होते हैं, यानी जब अल्लाह ताला कहता है कि हद अल्लाह, तो हदा का माना कभी कभी होता है, एक मरतबा हदल इंसान कह सकते हैं कि हिदायत पा गया इंसान, एक मरतबा ये होता है कि एहदे, जहाँ पे कह रहे हैं एहदे ना सिरातल मुस्तकीम, वहाँ पे एहदा है कि जिसको हिदायत के लफ्ज़ से भी इस्तेमाल करके माना को बयान किया जाता है। तो लिहाजा वहाँ पर चाहे हम हिदायत के रास्ते पर चल रहे हैं खुद, चाहे हमें कोई इलाके हिदायत के रास्ते पर रख रहा है, दोनों लफ्ज़ को हम हिदायत के लफ्ज़ से, हिदायत के ताबीर से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जलालत एक माना में जब खुद गुमराही की तरफ खुद चले जा रहे हैं, लेकिन इजलाल उस माना में है कि जहाँ पर कोई दूसरा लाकर हमें गुमराह कर रहा है, गलत रास्ता बता दिया किसी ने, गलत रास्ता बता दिया किसी ने, हमसे आके एड्रेस पूछा हमने गलत एड्रेस बता दिया, किसी ने आकर हमसे कहा कि हमें वहाँ पहुँचा दो हमने गलत जगह पहुँचा दिया, कि इसको हम लोग कह सकते हैं इजलाल। तो थोड़ा सा डिफरेंस हो गया जलालत और इजलाल में। ये जो डिस्कशन हम लोग का इस वक्त चल रहा है कि जो सुन्नत इलाही के उनवान से, कानून इलाही के उनवान से हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग इजलाल की गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी जहाँ पर अल्लाह ताला की बनिस्बत ये नस्बत दी जा रही है कि अल्लाह ताला गुमराह करता है, जो ये अपने आप में क्वेश्चन है कि क्या अल्लाह ताला गुमराह कर सकता है, और अगर है ये नस्बत तो किस माना में है। अगर अल्लाह ताला की बनिस्बत कुरान के अंदर कहीं पर लिखा है कि मन तो ये युज़लिल्लाह का मतलब क्या है, इसका इसकी कोई ख़ास ताबीर है या वाकई अल्लाह ताला गुमराह करता है, ये हम लोग का आज पूरा डिस्कशन। जी
क़िबला, बहुत अच्छी गुफ्तगू रही आपकी, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जैसे हिदायत के हवाले से आपने बयान फरमाया था कि उसकी कुछ किस्में हैं, मिसाल के तौर पर एक जो है वो आम है हर चीज़ के लिए है, और दूसरी जो है मसलन आम है इंसानों के लिए, फिर ख़ास है और अखस है, तो क्या इज़लाल की भी इस तरह से तकसीम की जा सकती है? इज़लाल को कैसे समझें? देखिए, इज़लाल के अंदर ये तकसीम नहीं होती है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि सबसे पहले वाली गुफ्तगू में कि जो अल्लाह ताला के कानून हैं, अल्लाह ताला के सुनन हैं, इसके अंदर अल्लाह ताला कुछ ऐसी सुन्नतें लेकर सामने, जिसने अल्लाह ताला ने बयान किया है कुरान के अंदर, वो ये है कि वो इब्तिदा से इंसान की बनिस्बत आ जाती हैं। सही, यानी इंसान कुछ करे या ना करे उसकी बनिस्बत अल्लाह ताला हिदायत करने वाला है, चूँकि वजूद उसको अता किया है, वजूद अता किया तो हिदायत की है बिल्कुल, उसके बाद भी एक उमूमी हिदायत करता है अल्लाह ताला, किताबें भेजेगा उनके लिए, नबी भेजेगा उनकी हिदायत करेगा, देखो ये रास्ता गलत है ये रास्ता सही है, अक्ल दे रखी है। लेकिन गुमराही वाले मरहले में जब हम आकर इंशाल्लाह इसके माना को मज़ीद तफसील से समझेंगे, लेकिन जब गुमराही वाला मरहला आता है तो यहाँ पर इब्तिदाई कोई तसव्वुर नहीं, यानी गुमराही मतलब वो इज़लाल। हाँ, ये इज़लाल जो हम लोग बात कर रहे हैं, इज़लाल का जब लफ्ज़ लेके आते हैं अल्लाह ताला के बारे में, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अल्लाह ताला कहे कि हम तमाम चीज़ों को पहले से आके गुमराह कर देते हैं, यानी इज़लाल कर देते हैं। अब बार बार जो हम लोग ये बात तकरार लफ्ज की मुश्किल हो रही है, चूँकि हमारे जहन में जो चीज़ इससे रासिख है वो ऐसी है कि खुदावंद मुताल के शायन शान नहीं है। उसकी तरफ नस्बत देना जो है उसका बिल्कुल। अब जब इंशाल्लाह इसकी वजाहत पेश करेंगे तो तकरीबन हमारे नाजरीन समझ में, तो नाजरीन से गुजारिश हमारी यही है कि वो यहाँ पर छोड़ के प्रोग्राम को ना चले जाएं। हाँ, और बहुत तवज्जो दें, बहुत तवज्जो दें इस बात पर, क्योंकि बहरहाल कोई भी आपसे सवाल कर सकता है कि जिस कुरान में अल्लाह ताला की बनिस्बत आप इज़लाल का की नस्बत दे रहे हैं, और इज़लाल का मतलब होता है गुमराही। और ये क़िबला सवाल किया जाता है, मसलन यही आयत जो है बहुत ज़्यादा कि मन युज़लिल्लाह फला हादिया ला, बिल्कुल, कि खुदा जो है वो गुमराह करता है माज़ल्ला, बिल्कुल, तो फिर क्या मतलब है? बिल्कुल, तो लिहाजा बहुत इस पर गौर करें हम लोग कि जो अल्लाह ताला की ये सुन्नत इज़लाल है जी, सुन्नत इज़लाल है यानी कि अल्लाह ताला इज़लाल करता है, ये डेफिनेटली मैं कहना चाह रहा हूँ, अल्लाह ताला इज़लाल करता है, लेकिन इज़लाल करता है का मतलब ये कि गुमराह करता है ये इसमें नहीं। अभी हम लोगों ने अभी तक के डिस्कशन इसको बचाए, लिहाजा मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा था कि ये सुन्नत जो है ये सुन्नत इब्तिदाई नहीं है, यानी ऐसा नहीं है फ्रॉम द वेरी बिगनिंग अल्लाह ताला कहे कि चलो मैंने दुनिया खल्क कर दी है अब सब लोगों को गुमराह कर दिया जाए या सब लोगों को इज़लाल कर दिया जाए, नहीं ऐसा नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी सुन्नत है कि जो कुछ कॉज का इफ़ेक्ट है, कुछ असबाब का मुसब्बब है, कुछ ऐसे काम किए जाते हैं, कुछ इल्लतें हैं, कुछ इल्लतें हैं, उसका जो मालूल निकल के आता है वो ये है कि अल्लाह कहता है कि अब जब ये इल्लत आ गई है तो फिर मेरी सुन्नत सुन्नत इज़लाल भी है, यानी और वो इल्लतें हमारी तरफ से होंगी, वो इल्लतें हमारी तरफ से, हाँ, यानी अगर तुमने ऐसा किया ये मशरूत है, हाँ, हर चीज़ में मुतलक नहीं है, ये मुतलक नहीं है कि अल्लाह ताला कहे कि हाँ हम फौरन आकर सब लोग को सुन्नत इज़लाल जारी कर देंगे, नहीं। मिसाल के तौर पर आप कह सकते हैं कि फ़र्ज़ कीजिए कि एक स्कूल के अंदर कहते हैं पनिशमेंट होती है, ठीक है, अब पनिशमेंट क्या ऐसी होती है कि आप स्कूल में एंटर हुए और फौरन कहा कि चलो सब लोग स्केल लेके टीचर्स खड़ी हुई हैं कि दो दो स्केल खा के ही जाओ आगे, ऐसा कहीं स्कूल में नहीं होता है। लेकिन अगर आप क्लास के अंदर आके शैतानी कर दें, आप क्लास के अंदर आके टीचर के ख़िलाफ़ कुछ बोल दें, तो अब टीचर आपको बुला के आपको पनिशमेंट देती है। अब वही जगह जहाँ आप पढ़ने के लिए आए थे, इल्म हासिल करने के लिए आए थे, वहीं से आपको निकाल दिया जाता है। निकाल दिया जाता है, बिल्कुल। तो देखिए, पनिशमेंट जो है ये इब्तिदाई चीज़ नहीं है, ये हमारे किसी अमल के नतीजे में है। के नतीजे में तो इज़लाल, पहले तो हमें माना समझना ज़रूरी है कि क्या है, और ये भी समझना ज़रूरी है यहाँ पर कि इज़लाल किसी चीज़ के नतीजे में आ रहा है, किसी चीज़ का मुसब्बब है, ख़ुद ये शुरू से ईजाद नहीं हो जाता है, ये इसका इब्तिदाई माना है। तो क़िबला वो माना भी आप बताइए ना कि खुदा की तरफ क्या इसकी नस्बत दे सकते हैं हम जी। इससे पहले मैं तमहीदन इस बात को गुफ्तगू करना चाहूँगा इस चीज़ के ऊपर कि अगर जब हम लोग सुन्नत इज़लाल की बात करते हैं तो जबर की बात आती है या नहीं आती है। बार बार इस बात पे, इस बात के हवाले से सवाल होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं अल्लाह ताला, जब अगर अल्लाह ताला ही गुमराह करता है, अल्लाह ताला ही हिदायत देता है, तो फिर वो हमें जहन्नम में भी डाल देगा, तो इसका मतलब जो है सब कुछ उसके इख्तियार में है, तो फिर इंसान अपने इख्तियार से क्या कर पा रहा है? तो यहाँ पर नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ कर दें कि नहीं, अल्लाह ताला का, और फिर अगर कोई सही अमल भी कर रहा है उसका भी कोई हुस्न नहीं है जी, चूंकि खुदा ने उसको हिदायत दी है बिल्कुल, तो वो जो है वो सही काम कर रहा है। खुदा ने माज़ल्ला किसी को अगर गुमराह कर दिया तो वो जहन्नम में जा रहा है, गलत काम कर रहा है, हमारा इस बीच में इख्तियार कहाँ से हो गया? सही। तो लिहाजा अपने नाज़रीन की खिदमत में ये कह दें, इंशाल्लाह वक्त हुआ तो उसके बाद तफसील से कुछ बातें बयान करेंगे, लेकिन ये इस चीज़ को स्लोगन के तौर पे लोग जो हैं अपने जहन में रख लें
कि अल्लाह ताला की बनिस्बत जो इज़लाल की आयात क़ुरान के अंदर मौजूद हैं उसमें कहीं पर अल्लाह ताला इंसान के इख्तियार को सलब नहीं कर रहा, यानी सुन्नत इज़लाल जैसे कि हम लोगों ने शुरू में बयान किया था, अल्लाह ताला की सुनन इलाही जो हैं वो कहीं पर भी इख्तियार इंसान के साथ जो हैं तआरुज़ में, मुखालफत में नहीं। तो लिहाजा सुन्नत इज़लाल भी जो है वो कहीं पर भी इंसान के इख्तियार को सलब नहीं करती। कैसे सलब नहीं करती है? अब वो आपका सवाल आता है बीच में कि ये जब हम लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला मयुज़लिल्लाह, अल्लाह ताला गुमराह कर रहा है या इज़लाल कर रहा है, तो इसका मतलब आखिर क्या है? इसके तकरीबन उलमा ने 5 मानी बयान किए हैं। 5 मानी को मैं आपके सामने बयान करता हूँ, उसके बाद आप ख़ुद फ़ैसला करिए कि ये आयात जब हम आकर कहते हैं मयुज़लिल्लाह फ़ला हादियल्लाह, इसका मतलब क्या हो सकता है, और बिल्कुल वाज़े तौर पे मेरा ख्याल है हमारे नाज़रीन के समझ में आ जाएगा कि क्या मतलब होता है। सबसे पहले मैं मिसाल देना चाहूँगा। एक गुफ्तगू हम लोग की पहले गुजरी कि जब अल्लाह ताला कुरान नाजिल करता है तो अल्लाह ताला ने कहीं पर तो ये कहा है कि इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कहीं पर ये कहा है कि कुरान नाजिल हुआ, किसी की तरफ नस्बत नहीं, फरिश्ते की तरफ, कहीं पर कहा है कि नज़ला बिही रूहुल अमीन, कि फ़रिश्तों ने नाजिल किया। तो वहाँ पर जवाब क्या दिया गया था? वहाँ पे जवाब ये दिया गया था कि ये एक निज़ाम है, एक निज़ाम है जहाँ पर एक सबसे ऊपर हेड होता है, उसके बाद उसके कुछ काम करने वाले होते हैं, और उसके बाद जाकर जो है ये चीज़ आखिरी मरल तक के पहुँचती है, ग्राउंड रियलिटी तक के पहुँचती है। अल्लाह ताला जब कहता है कि हमने कुरान को नाजिल किया तो नाजिल करने वाला ख़ुद वही है, लेकिन किसके ज़रिए से नाजिल कर रहा है? फरिश्तों के ज़रिए से नाजिल कर रहा है। तो लिहाजा कुरान के नाजिल करने को हम फरिश्तों की तरफ भी नस्बत दे सकते हैं, खुदा की तरफ भी दे, अल्लाह की तरफ भी नस्बत दे सकते हैं। अच्छा, दूसरी मिसाल पेश करते हैं। फ़र्ज़ कीजिए एक चाकू है, चाकू को हम जब फल के ऊपर मारते हैं तो इस चाकू को जो फल के ऊपर ये पड़ रहा है, फल को काट रहा है, इस चाकू में ये ताकत कहाँ से आई? ये तो हमारे हाथ की है। हमारे हाथ में ताकत कहाँ से आई? खुदा ने दी है। तो जब हम चाकू को काट रहे होते हैं तो हम उस टाइम के ऊपर भी एक नस्बत दे सकते हैं अल्लाह की तरफ कि अल्लाह ने चाकू को ऐसा बनाया कि वो काटे, और एक नस्बत दे सकते हैं अपनी तरफ कि हमने काटा। तो क्या अगर हम कहें कि इस चाकू ने सेब को काटा है, इसका मतलब अल्लाह ने काटा है, तो क्या इसका मतलब जबर हो रहा है? यानी हमने जब सेब को काटा है तो इसका मतलब हमारे इख्तियार में कुछ नहीं था? नहीं, आपने अपने इख्तियार से काटा। जब रसूल गिरामी इस्लाम आकर कोई काम अंजाम देते हैं और अल्लाह ताला कहता है कि वमा रमैता इज़ रमैत वलाकिन्नल्लाह रमा, ऐ पैगंबर आपने ये तीर नहीं फेंका है, ये तीर किसने फेंका है? अल्लाह ने फेंका है। तो इसका मतलब क्या है? पैगंबर ने वहाँ पर अपने इख्तियार से कोई तीर नहीं फेंका था? इसका अगर इस तरीके से हम तस्वुर करें, इसका मतलब पैगंबर ने अपने इख्तियार से कोई काम ही नहीं किया, तो ये तारीफ किस बात में हो रही? तो बहुत सारे आमाल ऐसे हैं कि जो हम लोग दो लोग की तरफ नस्बत दे सकते हैं। एक हमारे इल्लतुल इलल है, यानी एक ज़ात परवरदिगार है जिसने इस कुदरत को खल्क किया है, जिसने इंसान को कुदरत अता की है, जिसने इंसान को अथॉरिटी और इख्तियार और इरादा अता किया है। तो लिहाजा कभी हम एक अमल को नस्बत दे सकते हैं खुदा की तरफ, और कभी हम नस्बत दे सकते हैं अपनी तरफ जो फाइल है उसका। तो जब हम उसी काम को कि जो हम अंजाम दे रहे हैं उसकी नस्बत अल्लाह की तरफ भी दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारा इख्तियार ख़त्म हो गया है। अगर अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं युज़लिलिल्लाह, तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला ने उसको गुमराह किया है, नहीं, इसका मतलब ये हो सकता है कि इसने गुमराही के सारे असबाब फराहम कर दिए हैं, अब ये ऐसे मरहले पर आ गया है कि इसको गिरना है, अब ये ऐसे मरहले पर आ गया है कि जिसको गुमराह होना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने निज़ाम पहले से ऐसा खल्क कर रखा है कि अब जब वो उस मरहले पर आ जाएगा तो उसको कोई रोक नहीं सकता है, उसको गुमराह होना ही है। तो अब इस काम की बनिस्बत आप कह सकते हैं कि उसने ख़ुद असबाब फराहम किए, और आप ये भी कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने इसको गुमराह कर दिया। तो यहाँ पर गुमराह करने का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला ने इसको ला के गुमराह किया है, नहीं, अब जब ये गुमराही के मरहले में आ गया है तो अल्लाह ताला ने ओके दबा दिया है, क्योंकि उसने पूरे जो हैं असबाब फराहम जैसे गुफ्तगू हुई भी थी, असबाब और मुसब्बिबात का ये जो है कायनात है, और इसमें यही एक चीज़ दूसरी चीज़ के ऊपर मौकूफ़ है। अगर तुमने ऐसा किया तो फिर ऐसा तुम्हें देखना है। मिसाल हम दोबारा पलट के दोबारा स्कूल की दे देते हैं। आप फ़र्ज़ कीजिए कि स्कूल में एक पूरा सेमेस्टर ख़त्म होता है, नाज़रीन इस पर बहुत ज़्यादा गौर करें, आपका बच्चा स्कूल जाता है
और स्कूल से फॉर एग्जांपल इंशाल्लाह कभी ऐसा ना हो, आपके दो बच्चे हों, एक बच्चे को ज़ीरो मिले और एक बच्चे को पूरे 100% मार्क्स मिले, आप घर पे आके क्या इतराज़ कर सकते हैं कि टीचर ने ज़ीरो दे दिया मेरे बच्चे को? अगर टीचर, अच्छा मैं ये कह भी सकता हूँ कि टीचर ने ज़ीरो दिया, मैं ये कह सकता हूँ या नहीं कह सकता? बिल्कुल बिल्कुल, जिसको ज़ीरो दिया टीचर ने वो ये बच्चा है और जिसको 100% मार्क्स दिए वो ये बच्चा है। दोनों को मार्क्स किसने दिए? टीचर ने दिए। लेकिन क्या हम आकर टीचर की बनिस्बत एतराज़ कर सकते हैं कि आपने मेरे बच्चे को ज़ीरो क्यों दे दिया? इसका मतलब ये कि मेरे बच्चे का तो कोई इख्तियार था नहीं, आपने ज़ीरो दिया, आपने 20 दिया, आप चाहते तो इसको भी ज़ीरो दे देते, आप चाहते तो इसको भी 20 दे देते, इसको भी 100% दे देते। तो यहाँ पर जब हम टीचर की बनिस्बत कह रहे हैं कि इसने ज़ीरो दिया है, तो हम ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि टीचर ने इसको ज़बरदस्ती ज़ीरो दे दिया है, हम कहना ये चाह रहे हैं कि ज़ीरो लेने के मुकदमात इसने फराहम किए तो टीचर ने आके ज़ीरो लिख दिया। 100% मार्क्स लेने के मुकदमात दूसरे बच्चे ने फराहम किए तो टीचर ने 100 आके लिख दिया। यहाँ पर बिल्कुल इसी तरीके से है कि एक मरतबा एक शख्स आके जलालत के और गुमराही के तमाम असबाब को फराहम करता है, अल्लाह आके जलालत लिख देता है। एक मरतबा एक इंसान हिदायत के तमाम असबाब को फराहम करता है, अल्लाह हिदायत आके लिख देता है। तो क्या यहाँ पे किसी का इख्तियार सलब हो रहा है? बिल्कुल सलब नहीं हो रहा है। तो सबसे पहला माना ये है कि अल्लाह ताला ने कुछ आयत के अंदर जब ये कहा है कि अल्लाह ताला ने उनको गुमराह कर दिया है, तो यहाँ का मतलब ये नहीं कि हमने इख्तियार सलब करके गुमराह कर दिया, नहीं, उन्होंने मुकदमात तय किए हैं, हमने उनके ऊपर खाली ला के गुमराही लिख दिया है, ज़ीरो लिख दिया है। कबला इजाज़त दें, एक मुख्तसर सा वक्फा लेते हैं, उसके बाद हाजिर होते हैं, जो बाकी माना है इंशाल्लाह वो हम सुनते हैं। नाज़रीन, बड़ी अहम गुफ्तगू चल रही है इज़लाल के हवाले से, चूँकि मामूलन जहन में ये बातें आती हैं और आज का मौजू बहुत ही अहमियत का हमें है, इंशाल्लाह आप तवज्जो रखेंगे इस चीज़ के ऊपर कि इसके माना क्या हैं। हिदायत उसकी तरफ से है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जब ये कहा जाता है कि इज़लाल भी उसकी तरफ से, तो इसके माना क्या होते हैं? अभी एक माना हमारे मेहमान ने बयान किए कि जैसा इंसान करता है, जो अमल उसने अंजाम दिया है, तो उसका जो नतीजा होना है वो खुदा की तरफ से ही होना है, लेकिन मुकदमात इसने फराहम किए हैं, इसने चूंकि ऐसा किया है तो अब इसका रिजल्ट ये आना है, और अगर इसने इसके बजाय ये अमल अंजाम दिया होता, ये इस रास्ते से गया होता, तो ये मंजिल मकसूद तक पहुँच जाता, उसका रिजल्ट दूसरा हो सकता था। तो आप हमारे साथ रहें, मुख्तसर से वक्फे के बाद हाजिर होते हैं, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं।
ناظرین وقفے کے بعد پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے، ہمارے ساتھ رہیں، اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جی قبلہ، آپ اضلال کے معنی کی وضاحت فرما رہے تھے، ایک معنی آپ نے بیان فرمائے تھے۔ جی، ایک معنی میں نے جو بیان کیا تھا اس کو خلاصتاً دوبارہ میں اشارہ کر دوں کہ اس دنیا میں، اس کائنات میں جو فاعل مطلق ہے، یعنی ہر کام جو ہم لوگ کرتے ہیں، ہر چیز جو اس دنیا میں ہو رہی ہے، ان تمام چیزوں کی جو قدرت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو لہٰذا ان تمام چیزوں کی نسبت اللہ کی طرف دی جا سکتی ہے۔ یعنی ہر چیز کو اسی نے خلق کیا ہے، چاہے وہ ہماری قدرت ہی کیوں نہ ہو۔ وہ چاکو بھی ہم اس کی طرف بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس کا بھی اصل خالق جو ہے وہ وہی ہے۔ اب چاکو سے اگر کوئی چیز کٹ رہی ہے تو ہم اس کی نسبت دے سکتے ہیں کہ خدا دے۔ تو لہٰذا ہم لوگ دونوں چیزوں کی طرف نسبت دے سکتے ہیں، ایک مرتبہ انسان کی طرف نسبت دے سکتے ہیں اسی کام کی، ایک مرتبہ اللہ کی طرف نسبت دے سکتے ہیں۔ کچھ آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف نسبت دی ہے کہ ہاں، اب جب انسان اس مرحلے تک کے پہنچ گیا کہ اس نے مقدمات فراہم کر دیے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر گمراہی کا بٹن اوکے دبا دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے مقدمات فراہم کر دیے۔ یہ پہلا معنی ہو گیا۔ کچھ جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے جہاں پر اضلال کا لفظ استعمال کیا ہے، وہ امتحان کے معنی میں استعمال کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جن لوگوں سے امتحان لیتا ہے ان کی یہ کیفیت ہوتی ہے۔ یہ دوسرا معنی، یعنی وہ خود اس منزل پہ پہنچاتا ہے کہ یہاں سے کیسے تم نجات پاتے ہو۔ نہیں نہیں، خود لفظ کی بات میں کر رہا ہوں، یعنی جہاں پہ کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ من یضلل اللہ، اس کا مطلب من یمتحن اللہ، کہ اللہ تعالیٰ جس کا امتحان لیتا ہے وہ اس طریقے سے ہو جاتا ہے۔ تیسرا معنی جو بیان کیا جاتا ہے وہ عذاب کے معنی میں۔ سوال یہاں پر پوچھتے ہیں کہ کیا عذاب کرنا اللہ تعالیٰ کا صحیح کام ہے یا غلط کام؟ وہ تو ہمارے افعال کے نتیجے میں ہے۔ ٹھیک ہے، ہم فرض کیجئے ہم نے غلط کام کیا تھا، اب اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب کر رہے ہیں، یہ کام اچھا ہے یا برا ہے؟ بالکل صحیح ہے، کیونکہ اگر عذاب نہ کرے تو یہ خلاف عدل ہو جائے گا۔ لہٰذا اگر کل کو ہمارے نام اعمال کا نتیجہ یہ نکلتا ہے، ہم لوگ اپنی طرف سے پوری توقع اور پوری دعا اور پوری رجا یہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پورے گناہ کو معاف کر دے گا انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے کرم کی بنسبت ہم لوگ کو اتنا زیادہ کہہ سکتے ہیں حسن ظن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کسی کو بھی جو ہے جہنم میں نہیں رکھے گا۔ رب عاملنا بفضلک ولا تعاملنا بعدلک، بے شک۔ لیکن اس کے باوجود بھی اگر اس نے نہ بخشا تو یہ عین عدل ہے، اگر بخش دے گا تو اس کی بخشش ہے، اس کا فضل ہے۔ لیکن اگر نہیں بخشے گا، اور فرض کیجئے میں نے کوئی گناہ کیا ہوا اور میں کل کو جا کر اللہ تعالیٰ میری بنسبت حکم کرتا ہے کہ اس کو جو ہے فرض کیجئے ایک سال، دو سال، دس سال جہنم میں رہنا پڑے گا، تو کیا میں اعتراض کر سکتا ہوں کہ یہ کام تو عذاب ہے، عذاب اتنا غلط کام ہے؟ میں اعتراض نہیں کر سکتا ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ عذاب وہاں پر عین عدل ہے، اور عذاب میری بنسبت بھی بہت زیادہ فضل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب میں عذاب کے اندر جاؤں گا اور میں اس عذاب میں جا کر، اس جہنم میں جا کر ایک سال، دو سال نکھر جاؤں گا، تب جا کے جہنم جنت کا راستہ میرے لیے فراہم ہو جاؤں گا، میں اس لائق ہو جاؤں گا۔ تو لہٰذا حالانکہ ہم لوگ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو حتیٰ ایک لہجہ بھی اس جہنم کے اندر نہ رکھے، حالانکہ سب کو اس کے اندر داخل ہونا ہے لیکن اس کے اندر رکنا نہ پڑے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ ہم لوگ کے پاس اتنی بڑی بڑی نعمتیں ہیں کہ ہم لوگ کو بہت زیادہ امید ہے، محبت اہل بیت رمضان میں ہمیں بخش دے، چونکہ رمضان کی شبوں میں خاص طور پہ، اور جو آخری ہفتہ ہوتا ہے رمضان کا، آخری عشرہ ہے، یہ آخری عشرہ چل رہا ہے، بالکل اگر اس میں نہیں بخشے گئے تو کب بخشے جائیں گے؟ بہت اہم ترین وقت ہیں یہ، جس کی ہم لوگ کو قدر جاننا چاہیے، کیونکہ بہرحال گزر گیا پورا مہینہ، اگر ہم لوگ اس مہینے میں اپنے آپ کو نہ بخشوا پائیں تو واقعاً ظالم ہیں، ہم نے ظلم کیا ہے اپنے اوپر۔ خیر، تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ جب عدل کے نتیجے میں آ کر کسی کو عذاب کرتا ہے تو اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا ہے، وہ کام بالکل صحیح ہے۔ یہ بالکل اس پنشمنٹ کی طرح ہے کہ جو کسی نے غلطی کی ہے تو اس کو مل رہی ہے، یہ بالکل ان مارکس کی طرح ہیں، اس فیل ہونے کی طرح ہیں کہ جو سیمسٹر کے آخر میں بچہ فیل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس نے زحمت نہیں کی، اس نے کوئی غلطی کی ہے، اس نے صحیح نہیں لکھا ہے۔ تو لہٰذا یہ تیسرا معنی تھا کہ اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا ہے، یعنی جنہوں نے کوئی غلطی کی ہے ان کے اوپر اللہ تعالیٰ اضلال کرتا ہے۔ اضلال کا تیسرا معنی کیا نکل کے آ گیا؟ کہ اللہ تعالیٰ عذاب کرتا ہے۔ تو لہٰذا اضلال یہاں پر بھی گمراہی کے معنی میں نہیں تھا، اور یہ غلط کام بھی نہیں ہے۔ چوتھا معنی میں بہت ہی اختصار کے ساتھ اس کی طرف اشارہ کر دوں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک طریقے کا اضلال کرتا ہے، گمراہ کرتا ہے، لیکن کون سا، کس مرحلے میں گمراہ کرتا ہے؟ کہ جب سامنے والا اللہ کو ٹھکراتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے ہدایتیں بخشی، جب اللہ تعالیٰ نے نعمتیں بخشی، تمام وسائل اس نے فراہم کیے، وسائل فراہم کر دیا، اب جب انسان ٹھکرا دیتا ہے، قدر نہیں کرتا اب انشاءاللہ اگر کبھی وقت ہوا تو ہم لوگ اسباب ہدایت اور اضلال کے اوپر گفتگو کریں گے۔ جب قدر نہیں کرتا ہے، یا دوسرے اسباب ہیں،
कुफ्र कर देता है, निफाक कर देता है, फलां कर देता है, जब ये कर देता है तो अल्लाह ताला आकर गुमराह करता है। अब गुमराह करता है इसका मतलब क्या है? फिर भी एक इसके अंदर अच्छाई मौजूद है। अल्लाह ताला गुमराह करता है इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अगर सीधे रास्ते पर आप जा रहे थे आपको पकड़े और कहे कि आप जो है गलत रास्ते पर चले, यानी इख्तियार अभी भी बाकी है। इख्तियार अभी भी बाकी है। जो गुमराही है उसका ये मतलब है, फ़र्ज़ कीजिए एक इंसान पहाड़ पर से जा रहा है, एक बच्चा है कि जो पहाड़ पर से नीचे उतर रहा है, आप फ़र्ज़ कीजिए एक बच्चा है एकदम एक दो साल का है, जीने से नीचे उतर रहा है, आप इस बच्चे के हाथ पकड़े रहते हैं, क्यों? क्योंकि ये बच्चा जो एक पहाड़ पर से उतर रहा है या जीने पर से उतर रहा है या ऊंचाई से नीचे आना, अगर पैर भी फिसलेगा तो हम इसको संभाल लेंगे, संभाल लेंगे, क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं कि अगर हम इसको ना संभालें, इसका हाथ ना पकड़ें, तो ये खुद ब खुद गिर जाएगा, ये खुद ब खुद खाई में जा रहा है इस वक्त, लेकिन हम हाथ पकड़े हुए हैं लिहाजा हल्के हल्के सही चल पा रहा है। अल्लाह ताला जब देखता है कि सामने वाला बंदा हमारी नेमतों की कदर नहीं कर रहा है, जब सामने वाला बंदा हमारी हिदायतों की कदर नहीं कर रहा है, हमारी भेजी हुई किताब की कदर नहीं कर रहा है, हमारी भेजे हुए रसूलों की कदर नहीं कर रहा है, उनको कत्ल कर रहा है, उनके साथ जो है मुखासमा कर रहा है, तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला इस हाथ को छोड़ देता है। अब उसको ढकेलने की ज़रूरत नहीं है, ये इंसान इतना ज़ईफ है कि एक बच्चे से ज़्यादा अपने ज़ाफ़ को इस मरहले में दिखा। वो आया है ना हमारी तालीमात में आया है कि खुदावंद मुताल एक लहजे के लिए भी हमें अपने ऊपर वागुजार ना करना, ला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़ आइन, तरफ़ आइन, क्योंकि अल्लाह ताला एक सेकेंड के लिए यूँ अगर छोड़ दे तो ये हमारी गुमराही है। तो यहाँ पर आकर अल्लाह ताला जब देखता है कि बंदा किसी भी तरीके से अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर नहीं चल रहा है, अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को नहीं मान रहा है, कुफरान नेमत कर रहा है, तो यहाँ पर अल्लाह ताला उसी बड़े की तरह, उस बाप की तरह हो जाता है कि जो बच्चे को जीना उतरते वक्त, बच्चे को पहाड़ से उतरते वक्त यूँ छोड़ देता है। अब जब छोड़ेगा तो उसको ढकेलने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला उठा के आपको कहीं गलत रास्ते पर नहीं रखेगा, आप वो तो खुद ही जा रहे हैं, खुद ही जा रहे हैं गलत रास्ते पर। अगर अल्लाह ताला आपकी अभी तक की हिमायत और मदद ना कर रहा होता तो आप सीधे रास्ते पर नहीं आ सकते थे। अब जब आपने खुद इख्तियार किया है कि आपको गलत रास्ते पर जाना है, तो अल्लाह ताला यहाँ पर अपनी हिदायत के असबाब हटा देता है। अल्लाह ताला के गुमराह करने का मतलब ये है कि अब हिदायत नहीं करता है। फ़र्ज़ कीजिए एक बच्चा है, एक बच्चा है, ऐसा कभी भी कहते भी हैं, मिसाल के तौर एक बच्चा है गलत निकल गया, बहुत शैतान निकल गया, तो क्या कहते हैं कि इसके बाप ने इसको ख़राब कर दिया है, इसकी माँ ने इसको ख़राब कर दिया है, सही तरबियत नहीं की है। क्यों? क्योंकि ये बच्चा अपने आप में पहले से पोटेंशियली ख़राब होने की तरफ जा रहा था। अगर माँ बाप आकर सही तरबियत ना करते तो ये सही नहीं हो सकता था। अल्लाह ताला उस तरबियत को हटा लेता है, अल्लाह ताला उस सपोर्ट को हटा लेता है, अल्लाह ताला उस हिदायत को हटा लेता है। हिदायत दे रहा था तो ये उसकी फ़ज़ल थी, ये उसकी तरफ से नेमत और बख्शिश थी, वो अपनी नेमत और बख्शिश को हटा लेता है, कुछ नहीं कर रहा है आपके साथ, आपको ढकेल नहीं रहा है, आपको गुमराही के रास्ते बुला के नहीं छोड़ रहा है, आपकी तरफ से सपोर्ट हटाए ले रहे हैं। जैसे ही अल्लाह ने यूँ सपोर्ट हटाया, आप खुद ब खुद गुमराही की तरफ चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपने इतना ज़्यादा अल्लाह की नेमतों और अल्लाह की हिदायतों को ठुकरा दिया होता है कि आप ऑलरेडी हिदायत के जलालत के तमाम तर असबाब फराहम कर चुके होते हैं। तो लिहाजा अल्लाह के गुमराही या अल्लाह के इजलाल करने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला जब कुरान के अंदर कहता है कि अल्लाह ताला ने इजलाल किया, मन युज़लिलल्लाह, तो इन चार मानों में से कोई एक माना होता है, या तो उसका मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ने तकवीनी तौर पे आगे खाली क्या किया है, आपके जो असबाब फराहम कर दिए थे खाली एक स्टैंप लगा दिया, या मतलब ये होता है अल्लाह ताला इम्तिहान कर रहे हैं, या मतलब ये होता है अल्लाह ताला अजाब उखरवी करेगा, और या मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला अपनी हिदायत के असबाब रोक देगा। सही, ये चार माना है। क़िबला, आपने जो भी एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि तकवीनी तौर पर जो ये मसलन असबाब थे उसकी एक स्टैंप लगा जाती है, तो इससे ऐसा जाहिर होता है कि जो ये इजलाल की सुन्नत है ये तकवीन से ताल्लुक़ रखती है। बिल्कुल, देखिए तकवीन और तशरीह के बारे में पिछले प्रोग्राम में हुआ, इसीलिए मैंने तो मैं ये इशारा कर दूँ। देखिए अल्लाह ताला की जो हिदायत है वो तशरीही भी है, तकवीनी भी है। तकवीनी जैसे क्या, खल्क कर देना, किसी ख़ास जानवर को ख़ास तरीके से खल्क करना, इंसान की फितरत बनाना, ठीक। तशरीही जैसे क्या, जैसे किताब भेजना, रसूल भेजना, नबी भेजना, हादी भेजना,
لیکن جو اضلال ہے یعنی گمراہ کرنے والا مرحلہ ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ تشریعی گمراہ کبھی بھی نہیں کرتا ہے, کبھی بھی یہ نہیں کرتا ہے آ کر کتاب کے برابر میں کتاب شیطانی بھیج دے اور کہہ دے کہ نہیں ہم جو کافر ہوں گے ان کو یہ پکڑا دیں گے اور وہ جو ہیں گمراہ ہوتے چلے جائیں گے. نہیں, اللہ تعالیٰ نے پھر دوبارہ اپنے فضل کا مظاہرہ کیا کہ دیکھو جب ہم بدلہ بھی جب لینا چاہ رہے ہیں, یعنی یہ ایک طریقے سے بدلہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں, اس کو کہہ سکتے ہیں جب ہم تمہیں سزا دینا چاہ رہے ہیں, کیونکہ ابتدائی طور پہ اللہ تعالیٰ نے سب کو ہدایت دی ہے, اب کوئی ہدایت کو اپریشیٹ نہیں کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے, سزا بھی دینا جب چاہ رہا ہے تو اس دنیا میں تشریعی طور پہ, یعنی اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا ہے کہ ایک شیطان کی کتاب بھیجے کہ جو آ کر آپ کو بتائے کہ کیسے گمراہ ہونا ہے, نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس ایسپیکٹ کو پوری طریقے سے ڈیلیٹ کر دیا, خالی تکوینی اضلال کو رکھا ہے کہ ہاں تکوینی طور پہ جو آپ کے لیے اسباب فراہم ہونے والے تھے, تکوینی طور پہ جو آپ کے لیے راستے کھلنے والے تھے ہدایت کے لیے, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے اب تمہیں نہیں چاہیے. بہت آسان سی مثال ہے, ہم لوگ فرض کیجیے ایک جگہ پہ جائیں اور ایک کسی شخص کے ساتھ اچھائی کرنے لگیں, فرض کیجیے ایک ضرورت مند ہے اور وہ پہلے ہی آلریڈی بھوک سے مر رہا ہے, ہم جائیں ہم کہیں چلو تم یہ کھانا لے لو, لو یہ کپڑے لے لو, لو یہ لے لو, اور وہ پلٹ کے آپ کو بے ادبی کرنے لگے, گالی دینے لگے کہ ہمیں نہیں چاہیے فلان چاہیے, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ایک بار دیں گے, دو بار دیں گے, تین بار دیں گے, چار بار دیں گے, اس کے بعد کہیں گے ٹھیک ہے تمہیں نہیں چاہیے جاؤ. اب جب اپنا ہاتھ آپ روک لیں گے تو آپ بتائیے, تو وہ تو آلریڈی بھوک سے پریشان ہو رہا تھا, تو وہ خود بخود کیا ہو جائے گا؟ ختم ہو جائے گا. تو لہٰذا یہاں پر ہدایت اور اضلال الہی کا تقریباً یہ کیفیت ہے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کی. قبلہ ایک اس کے تھوڑا سا آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیے کہ اس بحث کی اتنی ضرورت کیوں ہے جو ہم اتنے زیادہ بحث کر رہے ہیں, اور مثلاً اگر یہاں کچھ کمی رہ جاتی ہے تو ہمارے ناظرین جائیں مطالعہ کریں, اس سے پورے طریقے سے آشنائی حاصل کریں. دیکھیے اس گفتگو کی اہمیت اس لیے بہت زیادہ ہے کیونکہ بہت سارے مسلک ایسے ہیں ہمارے پاس کہ جو لوگ آ کر یہیں سے ہم سے الگ ہو جاتے ہیں. کچھ ایسے مسالک ہیں کہ جن کے اوپر اسلامی مسلک کا اسٹیمپ بھی لگا ہوا ہے کہ جو آ کر یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کر دیا وہ جو کر رہا ہے وہی صحیح اور غلط کا معیار ہے. کچھ آ کر یہ کہتے ہیں نہیں, ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے, یہ عقل آ کر صحیح اور غلط کو بتا سکتی ہے. یعنی ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اس نے کر دیا وہی صحیح ہے, وہی صحیح, اور ہم یہ کہتے ہیں جو صحیح ہوتا ہے وہ وہی کرتا ہے. وہی کرتا ہے, بہت اچھا انداز بیان کرنے کا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے اور آ کر بتا دیا کہ دیکھو ظلم غلط ہے اور عدل صحیح ہے. پھر ہمیں تاکہ یہ معلوم چل جائے کہ دیکھو جب ظلم غلط ہے اور عدل صحیح ہے اور اللہ تعالیٰ غلط نہیں کر سکتا, اس کا مطلب اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کر سکتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو بولتے ہیں حسن و قبح عقلی. اب بہرحال مفصل اس کی ایک ڈیٹیل ہے, اس کے اوپر نہیں پہنچنا ہے ابھی. کچھ لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, کچھ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. ہم لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہماری عقل بتا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر گمراہ کرے گا تو یہ غلط کام ہے. اللہ تعالیٰ ہادی بالذات ہے, اللہ تعالیٰ ذاتاً ہدایت کرنے والا ہے, تو گمراہ کیسے کر سکتا ہے؟ جہاں پر ہدایت کا, فضل کا, عنایت کا, نعمت کا تقاضا یہ ہے کہ کسی کے اوپر جو ہے ہدایت کے اسباب روک دیے جائیں وہ الگ بات ہے, لیکن ذاتاً اللہ تعالیٰ ہادی. تو لہٰذا یہاں سے ہی گفتگو شروع ہو جاتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ ذاتاً ہادی ہے تو قرآن کے اندر من یضلل اللہ کیوں لکھا ہوا ہے؟ تو لہٰذا یہ گفتگو مفصل یہاں پر چل رہی ہے, سامنے آتی ہے. اچھا, اضلال کی کیفیت کے حوالے سے مختصر طور پہ آپ روشنی ڈالیے. جی, کیفیت اضلال, کیسے اللہ تعالیٰ اضلال کرتا ہے, کیسے اسباب ہدایت کو روکتا ہے, تقریباً کہہ سکتے ہیں تین چار ایسی باتیں ہیں کہ جو قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے. ان میں سے آپ سب سے پہلی چیز جو ہے اس کا عنوان جو علماء نے دیا ہے وہ ازاغہ ہے, کیونکہ ایک آیت کے اندر اس طریقے سے آیا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, کہ جب انہوں نے ایک طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ سوچنا بند کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان سے درک و فہم کو لے لیا. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ انسان کے پاس درک و فہم کی قدرت ختم ہو جاتی. اب اس کے سامنے آیات الہی آتی ہیں, اس کے سامنے دلائل آتی ہیں, لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں, ہم ایکسیپٹ نہیں کر, سمجھ نہیں پاتا اس کو, سمجھ نہیں پاتا. دوسری چیز جو بہت زیادہ قرآن کے اندر اس کا تذکرہ ہوا ہے وہ ہے طبع یا ختم. مثلاً بل طبع اللہ علی قلوبہم یا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم,
कई आयतें इस तरीके से आई हैं, और सिंबल तब अल्लाह अलैहा बिकुफ्रहिम सूरह निसा के अंदर इस तरीके से आया है, या ख़त्म अल्लाह अला कुलूबहिम वाला समय वाला अबसारहिम सूरह बकरा में आमतौर से लोगों ने तकरीबन इस आयत को पढ़ा भी होगा इस महीने में, और मुख्तलिफ़ आयत के अंदर आया है। इसका मतलब क्या होता है, तकरीबन 10 से 11 मरतबा तबअ का लफ्ज़ आया है और 5 मरतबा ख़त्म का लफ्ज़ आया है। तकरीबन माना वाज़ है। कभी कभी क्या होता है कि हमारे पास कुछ चीज़ें हैं अल्लाह ने नेमत के तौर पे हमें दे रखी हैं, हमारे पास एक दिल दिया है कि जो मरकज़ है हमारे पूरी जिस्म का और हमारे रूह का, और उसके बाद हमारे पास अक्ल दे रखी है, हमें आँखें दे रखी हैं देखने के लिए, हमें सुनने के लिए कान दे रखे हैं। जब हम इन सब चीज़ों का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं, जब हमारे पास सामने से दलील तो पूरी आ रही होती है लेकिन हम किसी एक्स वाई जेड किसी भी इल्लत के बिना के ऊपर उस दलील को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो अल्लाह ताला उस चीज़ की जो उसका जो यूटिलाइज़ करने का तरीक़ा है, उसको जो यूज़ करने की एबिलिटी है, उसको आपसे छीन लेता है। बल तब अल्लाह अलैहा, अल्लाह ताला ने उनके दिलों के ऊपर क्या है उसको बंद कर दिया। ख़त्म, ख़त्म बोलते हैं किसी मोड़ लगाने के लिए, यानी जब कोई चीज़ पूरी बंद कर दी जाती थी पुराने ज़माने में, तो जब फ़र्ज़ कीजिए एक पोटली सील करके उसके ऊपर मोड़ लगा, वो जो सील करते थे ऊपर उसको बोलते थे ख़त्म। ठीक है, जब पल ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम का मतलब क्या हो गया कि उनके दिलों को, उनके आँखों को, उनके कानों को यूँ बंद करके अल्लाह ताला यूँ सील कर देता। बहुत शुक्रिया क़िबला, बहुत अहम मुतालिब थे जी। इसके अलावा और भी मसादीक हैं, इंशाल्लाह कभी ऑफिशियल हुई तो इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह, आपसे इजाज़त चाहते हैं, दुआ में याद रखिएगा इंशाल्लाह। ज़रूर इंशाल्लाह, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आपके भी बहुत शुक्रगुजार हैं, बहुत ही अहम मतालिब थे वाकई। खुदावंद मुताल की जो नेमतें हैं हमें उनकी कदर करनी चाहिए, कितनी नेमतें उसने दी है। सबसे बड़ी नेमत तो खुद हमारा वजूद है, जो ये हमें वजूद अता किया उसने, उसके बाद सेहत और सलामती, और उसके बाद ईमान की दौलत सबसे अहम है, जो हमारे लिए हादियों का सिलसिला जारी किया, अंबिया किराम, फिर आइम्मा ताहिरीन, और हमें उस उम्मत में रखा कि जो सबसे अहम उम्मत है, और हम मासूम नहीं हैं, हमसे गुनाह होते रहते हैं। तो फिर रमज़ान जैसा महीना हमें अता किया कि अगर लग्जिशें होती हैं तो हम आए आने के बाद खुदावंद मुताल से इस्तग़फ़ार करें। एक एक चीज़ ऐसी है कि इंसान अगर उसके ऊपर गौर करे तो खुदावंद मुताल की किसी चीज़ का, किसी लुत्फ़ का उसके न शुक्रिया अदा कर सकता है, न उसके पास यानी इस तरह के अल्फाज हैं। शुक्रिया अदा करना तो दूर की बात, उसकी इबादत का हक भी अदा नहीं कर सकता। हमें कदर करनी चाहिए इस माह मुबारक रमज़ान की। अगले साल चूँकि हमसे धीरे धीरे रमज़ान जो है वो जुदा हो रहा है, ये महीना आया और आप देखिए तीसरे अशरे में हम हैं, ये बिल्कुल आखिरी हफ़्ता चल रहा है। तो हमें कदर करनी चाहिए, जो औकात रह गए हैं, जो अय्याम रह गए हैं, उसके उसमें गौर करें, कुरान से जितना हो सके इस्तेफादा करें, अपने ऊपर गौर व फिक्र करें, अपने गुनाहों के ऊपर गौर व फिक्र करें, कितने बड़े बड़े हमसे गुनाह हुए, मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, खुदावंद मुताल बख्शने वाला है। बस आपसे यही गुजारिश करेंगे आखिर में कि हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा, चूँकि बहुत अहम अय्याम है, खुद खुदावंद मुताल ने दुआ का हुक्म दिया है, तो उसके हुक्म पर भी अमल करना है, खुद दुआ करना। तो आपसे यहीं पर इजाज़त चाहते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, हमें दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।